हम आपके साथ ज़रूर शेयर करते हैं। तो देखते हैं कि ये क्या करते हैं, कैसे ये कर रहे हैं। चौरी में बिठाना है। यार जैसे कि आप देख रहे हैं कि बिल्कुल सूखी हुई ज़मीन, काफ़ी देर की ये ज़मीन सूखी पड़ी है, तो इसके ऊपर हल चलाए जा रहे हैं।